तो दोस्तों मैंने अपनी गाड़ी बेच दी है, भाई को इनको कागज़ में दे रहा हूँ। और मेरी बाइक काफ़ी पुरानी हो गई थी, 14 साल। काफ़ी अच्छा टाइम भी था, बाइक से बहुत यादें थी। पर क्या करें, ख़राब हो गया, इसको बेचना पड़ेगा। मैंने भी भाई को बेच दिया था। ये कह रहे हैं फ़ोटो ले लो साथ में, मगर ठीक है ले लो भाई जो लेना। अब फिर चला जाऊँगा मैं बाहर काम करने।